अगर आप भी मेरी तरह न्यू मॉम है और इस सर्दी अपने बच्चे को ठंड से बचाना चाहती हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। माँ की ममता तो बांटने से बढ़ती है ना, तो लो आप भी मेरा सीक्रेट जान लो। मदर स्पर्श का वेबर पैचेस एंड रोल ऑन, ये तो सीक्रेट मंत्रा है मेरे और मेरे बेबी के स्ट्रेस फ्री लाइफ जीने के लिए। इस ठंड जो मेरे बाबू को ठंड से बचा रहा है वो ये दो चीज़ें हैं। आप मानोगे नहीं, अगर उसको कोल्ड सा थोड़ा सा भी लगता है ना, मैं रोल ऑन लगा देती हूँ और रात को ब्लैंकेट पे या कहीं पे भी मतलब उसके कपड़ों पे लगा देती हूँ और वो आराम से पूरी रात बिना मतलब जो खरखर होती है ना बच्चों सोने नहीं देती, वो ये छुटकारा दिलवा देता है।